We have got a great tool for car wash. बेसिकली बहुत सारे लोगों की प्रॉब्लम रहती है जब वो गन के साथ फोम लांच को कनेक्ट करते हैं और जब वो डिग्री नोजल को कनेक्ट करते हैं, तो दे हैव वन ऑप्शन ओनली। और बार बार जब वो फोम लांच और डिग्री नोजल उतारते हैं तो अक्सर भी या तो फोम लांच डैमेज हो जाती है या उनकी क्यूआरसी डैमेज हो जाती है और वो साइमल्टेनियसली दोनों काम एक साथ नहीं कर पाते। सो नाउ वी हैव गॉट ऑटोस्क्रेव, अ ग्रेट टूल। इससे आप कार वॉश में स्नो फोम वॉश एक टाइम पे और प्रेशर वॉश दोनों एक ही टाइम पे कर पाएंगे। जस्ट यू हैव टू चेंज द स्विच। डिग्री नोजल आप यहां कनेक्ट कर सकते हैं एट द फ्रंट, और फोम लांच आप यहां कनेक्ट कर सकते हैं। By this way you can connect your gun and you can do both the work at the same time.